हेलो गाइस, मैं हूं आपका दोस्त दीपक पाटीदार और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल और पॉइंट। आज हम इस जगह को विजिट करने के लिए आए हैं। हमें एक भाई साहब ने कॉल किया था, हमारे पहचान के हैं, रिलेशन में है। उन्होंने बोला था कि जो रास्ता है मतलब उनको निकलने में ज़्यादा दिक्कत आती है, मतलब दिन में भी दिक्कत आती है। जैसे कोई वाहन वगैरह लाते हैं वो ट्रैक्टर वगैरह, तो न जाने मतलब उनका ट्रैक्टर का जब मतलब बात क्या है कि पहले चौड़ी थी और अब क्या है हाँकड़ी हो गई, तो कभी कभार उनका ट्रैक्टर इसमें गिर जाता है। एक दो बार गिरा भी है बेचारा, उनको बहुत दिक्कत भी आई है, नुकसान भी हुआ है। तो इसी कारण हम यहाँ पे विजिट करने के लिए आए। उन्होंने बोला था कि ये जो खाई है इसको वो बुरना चाहते हैं, मतलब तो उनके वाहन निकल जाएंगे, लेकिन वो खाई बुर नहीं सकते। तो आज हम इस खाई की विजिट करने के लिए आए हैं, क्योंकि उनसे पूछा भी था मैंने कि क्यों नहीं बुर सकते हो आप। तो उन्होंने बोला कि सर यहाँ पे क्या है कि ना जानी ऐसी आवाज़ आती है, बच्चे की रोने की आवाज़ आती है। अभी तो हमको ऐसा लग नहीं रहा है, लेकिन हम विजिट के बाद ही बताएंगे आपको। चले हमारे साथ, बने रहिए हमारे वीडियो में। जैसे एक ही है यहाँ पे दिक्कत है थोड़ी। उस दिन हाँ यहीं से आवाज़ आ रही थी लगभग। ये गुफा जैसा है सर, क्या उधर दिखाइएगा आप, वहाँ गुफा है, गुफा जैसा है कुछ भी। मैं अंदर जाने की कोशिश करूँगा। सर इधर बताइएगा, अंदर जा पाऊँगा कि नहीं जा पाऊँगा। वैसे गुफा जैसा है, मैं जाने की कोशिश करूँगा, लेकिन यहाँ पे पानी भी लगभग भरा हुआ है। ये सर इधर बताना, थोड़ा सा टार्च वगैरह। इधर पे से नहीं आएगा यार, इधर से नहीं जा पाएंगे। रस्सी वगैरह ले आते तो अच्छा रहता। तो गाइस, अबे जो भाई साहब ने हमें बताया था, इस गुफे के बारे में बताया था कि यहाँ से रोने की आवाज़ आती है। तो गाइस हम जाके देखेंगे भी सही। कौन है कौन है भाई? तो गाइस इस गुफे के बारे में गांव वाले बताते हैं। तो आज हम यहाँ पे आए भी है। तो न जाने कोई आवाज़ भी आई है। सही बोल रहे थे गांव वाले। गाइस आगे भी देखेंगे अपन। गाइस बहुत खतरनाक लग रहा है, न जाने अनजानी सी आवाज़ भी आई है अभी यहाँ पे। तो एक काम करता हूँ, मैं कमल सर को कॉल कर लेता हूँ। भैया इधर आओ, ये इधर आइए भैया। अरे यार आज अकेला आके फंस गया मैं। न जाने ऐसी आवाज़ आ रही है यहाँ पे। सर इधर आइए, कैमरा लेके। एक यहाँ पे भी ऐसा है, न जाने यहाँ पे भी ऐसी डरावनी सी आवाज़ आती है। ये किल में अंदर नहीं जा सकूँगा। गांव वालों ने सही बोला था, यहाँ कुछ न कुछ तो गड़बड़ है। ये आवाज़ कहाँ से आ रही है यार? कौन है? कौन है भाई?
कुछ निकला यार सर अभी यहाँ से। तो गाइस हम हमारी बाइक के पास आ चुके हैं और जगह भी यहीं पे है। बहुत खतरनाक है, डरावनी सी आवाज़ आ रही है। तो हमने इस जगह की विजिट तो कर ली है, लेकिन हम एक बात कमल सर को भी लाना चाहेंगे कि वो आए इस विजिट को देखे। कौन है? कौन है भाई? कौन है रे? कौन है? बाहर निकल भाई। कौन है यार? पत्थर मार दूंगा। कौन है? निकल तेरी। ओए ओए। लगभग अब आवाज नहीं आ रही है। तो गाइस हम एक काम करते हैं, हमारी बाइक के पास जाते हैं। अब आवाज नहीं आ रही है, हम यहाँ से निकलने की कोशिश करेंगे। कौन है भाई? कौन है? अरे यार कमल सर को लाना पड़ेगा। एक काम करते हैं, कमल सर को लेके आएंगे हम, इससे काम नहीं चलेगा। तो गाइस आप हमारे वीडियो में बने रहिए। अभी थोड़ी देर का ब्रेक रहेगा, हम कमल सर को लेके आएंगे और पूरी लोकेशन को विजिट करेंगे। ठीक है भाई सब बेटो।